देखो मैं दिखाता हूँ सऊदी अरब में, देखो जब गुबार उठता है, धूल मिट्टी कैसे उठती है। आज माशाल्लाह ये उड़ रहा है, काफ़ी उड़ रहा है, दिखाता हूँ अभी। देखिए आप, पूरे शहर में गर्द गुबार, बिल्कुल धुआं-धुआं हो रहा है, देख रहे हैं? तो यार हमारा खाना भी चल रहा है माशाल्लाह, लंच हो रहा है हमारा जुमा का। हमारे साहिब भाई बैठे हैं सामने। कैसा है खाना? अच्छा है यार। खोपरे की चटनी ज़बरदस्त यार, पसीना निकाल दिया उसने, खोपरे की चटनी ने, लेकिन ज़बान का सड़का लग गया भाई। देखो आपको मैं दिखाता हूँ कितना गर्द गुबार हो रहा है। देखें देखें, सामने बिल्डिंगें हैं, बड़ी धुंधली दिख रही हैं, देख रहे हैं? ये रेगिस्तान का गर्द गुबार उड़ते रहता है। सऊदी अरब में भाई ऐसे ही उड़ता है कभी भी।